नमस्कार, मैं कमलेश मिश्रा और आप देख रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल मिस्टर टेक्निकल फैमिली को। दोस्तों, आज के वीडियो हम बात करने वाले हैं एक ऐसे कीबोर्ड के बारे में जो है ना कि मैजिकल, ना ही वो अद्भुत है, बल्कि एक सिंपल सा कीबोर्ड है। अरे कहना क्या चाहते हो? साथ में उसके अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, साथ में आप सभी में से कोई एक विनर हो सकता है क्योंकि उसका हम गिव अवे भी करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए बिना समय गवाए। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं और आज एक नए कीबोर्ड को प्राप्ति करते हैं हम सब मिलकर के। तो हम दिखा दें कि फ्लिपकार्ट से की तरफ से जो पैकेज आया है वह है ये पैकेज। A few moments later. देख सकते हैं आप सभी लोग, ये बहुत ही बेकार पैकेजिंग के साथ आया था। ऐसा मैं बोलने वाला था लेकिन मैं ऐसा नहीं बोलूँगा, ठीक ठाक पैकेजिंग है। तो इसे हम लोग सबसे पहले अनबॉक्सिंग करते हैं। तो चलिए अपना जो हथियार लेते हैं, यहाँ पे डालते हैं शू, फिर यहाँ पे शू और फिर इस तरफ हो गया। उसके बाद इसे हम लोग आप सभी के बीच ओपन करने वाले हैं। ये देखिए, ये है वो कीबोर्ड। तो सबसे पहले इसे हम लोग लेंगे, ऐसे नचा के फेंकेंगे। अब आप सभी को यहाँ पे देख सकते हैं ये कीबोर्ड है, बिल्कुल एक वाइट कलर का कीबोर्ड नहीं है, बल्कि वाइट कलर का बॉक्स है और ब्लैक कलर का कीबोर्ड है। तो देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। तो देखिए यही कीबोर्ड है और साथ में यहाँ पे इसका नाम लिखा हुआ है। क्या नाम है लिखा? जेब्रॉनिक्स। तो ऑलवेज हेड जेब्रॉनिक्स, तो यही इसका नाम है। बाकी इसका कुछ फंक्शन यहाँ पे मेंशन किया गया, कुछ फीचर्स वैसे ये एंग लिख देता है बेकार में, मतलब का समय USB के सहारे ये काम करता है। ये पूर्ण रूप से USB के सहारे काम करता है। साथ में इसके पीछे भी कुछ फीचर्स दिया गया है जो आप सभी लोग देख सकते हैं। इसे पॉज करके आराम से पढ़ सकते हैं। वैसे मैं इसका फोटो हो सकता है तो मैं स्क्रीन पर आपको लोगों को डाल दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। यही है इसका कुछ इसमें कुछ बेसिक फीचर दिया गया। ये USB की तरफ से काम करता है। इसमें टोटल 104 यानी 104 की जाइए DC5 वोल्ट पे चलता है, 200 mA पे, और साथ में 5 मिलियन इसका कीबोर्ड टाइपिंग लाइफ है। 1.2 मीटर से इसका केबल लेंथ है। यही सब है। इसका मेजरमेंट दिया गया 390 ग्राम है, ये 1 यूनिट है। तो इसका ये बेसिक फंडामेंटल दिया गया जो फीचर है। अब हम इसे भी ओपन करने वाले हैं, तो जल्दी से ओपन कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे एक लॉक दिया गया, इसे नीचे कर देते हैं और साथ में इसे अब लेते हैं। ये आप सभी का ही कीबोर्ड है, इसे ओपन करते हैं। देखिए, वाओ, दिस इज बहुत ही बेहतर कीबोर्ड नहीं है, बल्कि ठीक ठाक कीबोर्ड है, देख सकते हैं। तो हम लोग अब इस कार्टून को सेट करते हैं। इस कार्टून को आप इसे इस पन्नी के रैप से निकालते हैं और ये है हम सभी का कीबोर्ड। देख सकते हैं आप सभी लोग, ये हमारा कीबोर्ड है। क्या है? हमारा कीबोर्ड। तो हम लोग इस पे टाइपिंग हम प्रैक्टिस करेंगे और क्या, कुछ नहीं। बाकी जो अपना काम रहेगा सो इसे करेंगे, क्योंकि बाकी चीज़ का जो लैपटॉप उसका जो की हो जाता है, ख़राब हो जाता है। तो ये देख सकते हैं इसमें टोटल 104 की है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 50 60 70 80 90 100 101 102 103 104, टोटल 104 104 कीज है। देख सकते हैं आप सभी लोग, एकदम ध्यान से देख लीजिए, कोई धड़फड़ी नहीं है। तो यही है इसके फीचर में ये बात दिया गया है। देखिए, ये ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, यहाँ पे भी दिया गया ऊपर नीचे। तो हम इसका भरपूर मात्रा में उपयोग करने वाले हैं। तो बाकी आप क्या करेंगे मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इसका खूब उपयोग करने वाला हूँ। इसका ये स्पेस बटन खराब करेंगे सबसे ज़्यादा पहले, उसके बाद बाकी बटन भी खराब करेंगे, इतना टाइप करेंगे। तो ये ना, ऐसा मैं कुछ नहीं करने वाला। ये आप में से किसी को मिलेगा। वैसे जो भी इसके विनर होंगे उनको मैं एक नया फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करके उनके घर पर भेजूंगा, बल्कि ये वाला नहीं दूंगा। ये बस एक दिखाने का यूनिट था, वैसे ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, तो समझिए। और साथ में हम बता दें कि इसके जीतने के लिए आपको कुछ बेसिक काम करना होगा। सबसे पहले इसका जो इस वीडियो का हुआ 100 लाइक इस वीडियो पर पूरा हो जाए, उसके बाद आप सभी को मिलेगा। और 100 लाइक कब पूरा होगा? तो अभी क्या चल रहा है? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून चल रहा है। जून अभी कितना? 14 तारीख है आज। तो इसे मैं आप सभी को जुलाई 15 तक का समय देते हैं, यानी कि 1 मंथ के आसपास का समय देते हैं। जुलाई 15 तक अगर इस चैनल पे, यानी कि इस वीडियो पे जो आप लोग ये वीडियो देखें, इस पे अगर 100 लाइक पूरा हो गया
तो आप सभी में से कोई एक इसका विनर हो सकता है। और साथ में कमेंट छोड़ दिया ताकि मैं पहचान सकूं आप में से कौन है। और साथ में वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। तो जीतने के लिए यही बस बेसिक कुछ नियम थे जो मैंने आप सभी को बता दिए। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।